हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल विद्यास कुकबुक। आज हम बनाएंगे पोंगल। इसके लिए सबसे पहले एक प्रेशर कुकर में हम लेंगे घी 1 टीस्पून, काली मिर्च 10 से 12, 5 से 6 करी लीव्स, 4 से 5 काजू, 2 हरी मिर्च बारीक कटी हुई। और अब हम इसमें डालेंगे चावल। चावल को मैंने एक मीडियम साइज की कटोरी से मेजर किया है, 1 कटोरी। मूंग दाल 1 कटोरी। और अब हम उसी कटोरी से पानी को मेजर करेंगे। पानी हम डालेंगे 6 कटोरी। दाल और चावल मिला के 2 कटोरी हो जाता है और हमें पानी को 3 गुना डालना है। और अब हम डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। सारी चीजों को अच्छी तरह से मिला के हम इसे बंद कर देंगे। मीडियम फ्लेम पे 3 सीटी होने देंगे। 3 सीटी हो गई है। हमारे दाल चावल पकने के बाद कुछ इस तरह के दिख रहे हैं। और अब एक चम्मच की मदद से हम इसे मिक्स कर लेंगे, अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। एक पैन में हम लेंगे घी 2 टीस्पून, जीरा 1/2 टीस्पून, काली मिर्च 8 से 10, हिंग 4 to 5 पिंच, 8 से 10 करी लीव्स, 1 सूखी लाल मिर्च, काजू 7 से 8। इसे गोल्डन ब्राउन होने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे हमारा मैश किया हुआ दाल और चावल। इसे घी के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और 1 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। और इस तरह से हमारा पोंगल बिल्कुल रेडी है। आप इसे ब्रेकफास्ट में खा सकते हैं। इसे सांभर या चटनी के साथ खाया जा सकता है। ये बहुत ही टेस्टी है और बहुत ही हेल्दी है। इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिए और ऐसी और रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।